हेलो एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। और अभी सुबह सुबह एकदम मस्त मौसम हुआ था, लेकिन तुरंत ही बारिश आ गई और बहुत ज़्यादा ही तेज़ बारिश आ चुका है अभी। यहाँ मेरा भैया नहा लेगी अब थोड़ा देर में, इससे जाके कोई हाथ साफ़ कर देगा तो इससे ये भी साफ़ हो जाएगी। बिना नहाए नहाने का बेनिफिट मिल जाएगा। मैं तेरे ते मर गई सजना, तू समझाना। इतना तेज़ हवा बह रहा है और इतना तेज़ बारिश हो रहा है, इसका कोई कहना ही नहीं है। लग रहा है पेड़ उखड़ के नीचे गिर जाएगा, और गिर भी जाएगा तो मज़ा ही आ जाएगा, क्योंकि मेरा पेड़ तो है ही नहीं है। बस इस आंधी में मेरा बर्बादी नहीं होना चाहिए, बाकी ये पेड़ पार उखड़ के फेंक जाके इधर भी। अगर आम का पेड़ नहीं गिरना चाहिए मेरा। लग रहा है आंधी के बाद जाना पड़ेगा गाछी में देखने कि मेरा पेड़ गिरा कि नहीं गिरा। और यहाँ इस बारिश में मेरे घर के बगल में जो मेरा ही अनार का पेड़ था वो गिर चुका है, लेकिन इस पे अनार भी फरा हुआ था बहुत सारा। और बारिश अभी बंद हुआ है। और इधर हम लोग का ग्राउंड है, उसमें भी पानी भर चुका है, खेत में मतलब। और एक यहाँ मिनी स्विमिंग पूल खुल जाता है बारिश होने के बाद, क्योंकि ये सबसे बीच में नीचे की तरह ज़मीन है, और वो जिसका घर है उसको तो बहुत दिक्कत ही होता है बारिशों के टाइम में। बारिश ख़त्म हो गया है तो अब हम निकल चुके हैं दुकान कुछ खाने और कुछ सामान लाने। और अब यहाँ का पानी सूखने में एक दिन लग जाएगा पूरा, लेकिन हमको दुकान इधर जाना है। टीन टीन। अभी क्या मस्त मौसम है, एकदम ठंडा ठंडा हवा बह रहा है। मार पेरो मार मेरा पेट फोड़ दे। ओए ओए है ना स्टाइल मार दे एक बार। बेटा बेटा भैया मैं मेरा तेरी बिगाड़ दे तो बेटा बेटा बिगाड़ दे अरे देखिए हम लोग का बालू, हम लोग का घर बनने वाला है। ये देखिए लड़का वाला पार्ट खोल रहा है। ये देखिए इसी का पार्ट अभी तुरंत फटा था, फिर आ गया दूसरा। ये देखिए इसका पार्ट खुल चुका है दोस्तों। इसको दिया। टाइम हो चुका है बाहर घूमने का, और हम खाना वाना खा के अब निकल चुके हैं बाहर घूमने, और देखेंगे कुछ दुकान से ख़रीद भी लेंगे, उसके बाद घर चले जाएंगे। तो दुकान से एक ये छोटा सा ले लिए स्प्रे, मतलब माजा।